ये हम सब जानते हैं कि टेक्नोलॉजी ने आज हमारी सोच से बहुत आगे तक तरक्की कर ली है। जब से जॉन बार्बर ने 1791 में दुनिया का सबसे पहला गैस टरबाइन इंजन बनाया, 3 साल बाद थॉमस मेड नामक शख्स ने जॉन बार्बर के आइडिया पर काम किया और दुनिया के सामने सबसे पहला गैस इंजन रखा। और उसी साल रॉबर्ट स्ट्रीट नामक व्यक्ति ने इंजन में लिक्विड फ्यूल इस्तेमाल करने का सोचा और वो इंजन बनाया जिसे आज हम इंटरनल कंबस्शन इंजन कहते हैं। लगभग 250 साल पुराने आइडिया पर ही आज भी आपकी गाड़ी और बाइक्स के इंजन काम करते हैं। इसके अलावा दुनिया भर के बुद्धिमान लोगों ने अपना दिमाग चलाकर कुछ बेहतरीन इंजन्स दुनिया के सामने रखे और आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ कमाल के इंजन्स दिखाने वाला हूँ। ज़ेडवेज़डा M503 इंजन से हम शुरुआत करेंगे। इस डीजल इंजन को सोवियत आर्मी द्वारा खोजा गया था। आप इन इंजन्स को आज भी सोवियत समय के जहाजों में लगा देख सकते हैं। 42 सिलेंडर वाला ये इंजन सच में बहुत ज्यादा भारी था। इसका भार लगभग 5 टन का है। इसके इतने ज्यादा भार को देखते हुए लोगों को लगने लगा कि ये इंजन पानी के बाहर कभी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, लेकिन जर्मन के ड्राइवर्स के पास कुछ अलग आइडिया मौजूद था। उन्होंने इस इंजन का फ्यूल बदलकर मेथनॉल से इसे चलाया, जिससे इसके भार में 2.5 टन की कमी आई। जब नासा कोई इंजन बनाता है तो दुनिया उस इंजन को कभी हल्के में नहीं ले सकती और नासा द्वारा बनाया गया X3 इंजन उनका सबसे बड़ा इंजन माना जाता है। 226 किलो का ये इंजन हल्का होने के बावजूद भी बड़ी बड़ी क्रेन्स की सहायता से ही इसे फिट किया जाता है। बेसिकली ये इंजन आयंस पर चलता है। इस कमाल की मशीन ने दुनिया भर के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। इसमें से 5.4 न्यूटन्स का थ्रस्ट निकलता है। इससे पहले जो रिकॉर्ड था उसमें इंजन से 3.3 न्यूटन्स का ही थ्रस्ट निकल पाया था। ये इंजन किसी शटल में लगाया जाता है तो वो शटल किसी भी और शटल से 20 गुना ज्यादा तेज चल सकेगी, लेकिन अभी तक किसी शटल में इसे ट्राई नहीं किया गया है। ये हर कोई जानता है कि अच्छे आइडियाज आने में टाइम लगता है और गूगल मोटर्स के मालिक मिस्टर हर्बर्ट को एक बहुत अच्छा आइडिया आने में पूरे 20 सालों का समय लगा। उन्होंने दुनिया की सबसे पहली स्फेरिकल मोटर बनाई, मतलब इसमें घूमने वाले पिस्टन किसी फुटबॉल की तरह थे। लेकिन कमाल की बात यहाँ ये थी कि एक आम इंजन से ये 3 गुना कम फ्यूल खाती है। इस मोटर को बिल्कुल अलग तरह से डिजाइन किया गया है और जब ये इंजन चलता है तो 74 किलोवाट की बिजली पैदा होती है और ये मोटर 1 मिनट में 3000 राउंड्स घूम सकती है। इसके अलावा वैज्ञानिक मानते हैं कि इसमें कुछ चेंजेस करके इसे और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सकता है। अब ये माना जा रहा है कि जल्दी ही इस इंजन को इस्तेमाल करके गाड़ियाँ बनाई जाएंगी। माज़दा कंपनी ने आज दुनिया भर में अपनी अलग पहचान बना रखी है और वो इसलिए क्योंकि इस कंपनी के रोटरी इंजन्स बड़े कमाल के होते हैं। ये कंपनी मार्केट में आने वाली गाड़ियों में 1960 से ही अपने इंजन्स लगाती आ रही है। वैसे तो रोटरी इंजन्स आम इंजन से कुछ खास अलग नहीं होते, लेकिन अंदर से दिखने में ये काफी अलग होते हैं। पर परिणाम ये निकल कर आता है कि रोटरी इंजन्स आम इंजन से काफी हल्का और प्रभावशाली होता है। ये इंजन इतने शक्तिशाली होते हैं कि कई लोगों ने इन इंजन्स को गाड़ी से उतारकर छोटे मोटे प्लेन्स में लगा रखा है। माज़दा आज भी अपने इंजन्स को सुधारने में लगी हुई है और हो सकता है आने वाले समय में आपकी कार में माज़दा का ही इंजन लगा हो। चाइना में बना EM ड्राइव इंजन आज दुनिया भर में चर्चा का विषय बन चुका है। असल में EM ड्राइव एक पूरी तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंजन है और इसके जानकार बताते हैं कि ये अपने अंदर माइक्रोवेव्स को अत्यंत प्रेशर पर दबाकर थ्रस्ट पैदा करता है। वहीं ज्यादातर लोग इसे पूरी तरह से नामुमकिन मानते हैं। पिछले साल एक वीडियो आई जिसमें चाइनीज वैज्ञानिक एक इंजन पर काम करते हुए दिखाई दिए, चाहे कुछ भी हो। अगर EM ड्राइव जैसा सच में कोई इंजन इस दुनिया में बन चुका है तो ये पूरी दुनिया को बदल कर रख देगा। ये इतना तेज होगा कि हम किसी इंसान को मार्स पर सिर्फ 70 दिनों में भेज पाएंगे। नैनो टेक्नोलॉजी इस दुनिया का फ्यूचर है। नैनो टेक्नोलॉजी से बनी मशीन्स को हमारे शरीर में भी डाला जा सकता है, जिससे हम अपने शरीर में मौजूद किसी खराब मांसपेशी या कोशिका को ठीक कर सकेंगे। बेशक ऐसी मशीन्स को बनाना एक आम इंजन बनाने जैसा आसान काम नहीं है, लेकिन वैज्ञानिकों ने कुछ किया है, कुछ ऐसा जिस पर पहली नज़र में किसी को भी विश्वास नहीं हुआ। जी हाँ, आज हमारे पास एक ऐसा इंजन आ चुका है जो हमारे DNA से चलता है। DNA के मॉलिक्यूल्स एक कैरियर की तरह काम करते हैं। मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने बताया कि इन मॉलिक्यूल्स को इस तरह से डिजाइन किया जा सकता है
जिससे हम जहां चाहें पूरे शरीर में इन मॉलिक्यूल्स को भेज सकते हैं। ये इंजन एक केमिकल सिग्नल पर काम करता है। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी तो मुझे भी नहीं है, लेकिन एक बात पक्की है कि आने वाले समय में बीमारियों को ठीक करने का पारंपरिक तरीका बदलने वाला है। अभी हमने बहुत छोटे इंजन्स की बात करी, लेकिन अब मैं आपको बहुत बड़ा इंजन दिखाने वाला हूँ। जब आप दुनिया के दूसरे कोने से कुछ सामान ऑर्डर करते हैं तो उस ऑर्डर को पूरा करने के पीछे बहुत से लोगों का हाथ होता है, और इनमें से बहुत से ऑर्डर पानी से ही इधर उधर भेजे जाते हैं। और वैज्ञानिक आज भी ऐसे तरीके ढूंढ रहे हैं जिससे वो पानी में और तेज चल सकें। और यही बात निकल कर आती है एरिक्स की। ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सामान ढोने वाला जहाज है। और जब बात चलती है सबसे बड़े जहाज की, वहीं बात होती है दुनिया के सबसे बड़े इंजन की, जो कि इस जहाज में लगा हुआ है। इस इंजन का नाम है वाटसिला सोलर इंजन। 44 फीट ऊंचा, 90 फीट लंबा ये इंजन पूरी तरह से डीजल पर काम करता है। ये इंजन जब चलता है तो 1,09,000 हॉर्स पावर की शक्ति पैदा कर सकता है, और चाइना से कैलिफोर्निया तक जाने में किसी और जहाज से 4 दिन का कम समय लेता है। जब किसी इंजन का नाम ही शॉकवेव हो तो हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बहुत तेज होने वाला है, और ये नाम दिया गया है प्रैट एंड विटनी के इंजन J3448 जेट इंजन को। और इस इंजन को दुनिया के सबसे तेज ट्रक में भी लगाया गया है। जरा सोचकर देखिए, एक प्लेन में लगने वाले इंजन को एक ट्रक में लगाया गया है। रेस करते हुए उस ट्रक ने 605 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार आसानी से हासिल कर ली। मतलब पलक झपकते ही आपके सामने से ट्रक निकल जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। हाल ही में यूके में एक प्लेन इंजन को टेस्ट किया गया। अभी जहां आम प्लेन्स को लंदन से ऑस्ट्रेलिया जाने में 20 घंटे का समय लग जाता है, वहीं अगर ये नया इंजन काम में लाया जाता है तो हम ये मान सकते हैं कि ये यात्रा आधे दिन से भी कम समय की रह जाएगी। जरा सोचकर देखिए, आप आधे दिन में दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने में जा सकते हैं। इस नए इंजन का नाम है साबेर इंजन। ये एक हाइपरसोनिक इंजन है जो जेट या रॉकेट की तकनीक पर ही काम करता है। इतना ही नहीं, ये अपनी यात्रा का समय और भी घटा सकता है स्पेस में जाकर। जी हाँ, मान लीजिए आपको लंदन से ऑस्ट्रेलिया जाना है, तो पहले ये इंजन आपको स्पेस में लेकर जाएगा, उसके बाद आपको मनचाहे स्थान पर लेकर जाएगा। ये माना जाता है कि जब ये अपनी हाईएस्ट स्पीड पर चलता है तो आवाज की गति से 5 गुना तेज इसकी गति होती है। इतनी तेज स्पीड में इंजन में बहुत ज्यादा गर्मी पैदा होती है, लेकिन साबेर इंजन में ऐसा कूलिंग सिस्टम लगा है जिससे वो 1000 डिग्री सेल्सियस को 1 सेकंड से कम के समय में ठंडा कर सकता है। मेरे ख्याल से ये फिजिक्स का सबसे अच्छा इस्तेमाल है। दोस्तों, आपको इनमें से सबसे बढ़िया इंजन कौन सा लगा, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और इस वीडियो का पार्ट 2 चाहिए हो तो कमेंट में पार्ट 2 जरूर लिखें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मिस्टीरियस दुनिया को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।